अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप सब ठीक ठाक होंगे। एक आदमी को ना इतनी ज़ोर से छींक आई कि उसकी पैंट ही उतर गई। वो मुस्कुरा के बोला, याद करने वाले अज ते हद ही कर दी तू। ये कौन है? मैंने इसे कहीं देखा है। यही तो बादशाह है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप सब ठीक ठाक होंगे। डॉक्टर ने कहा मोटापे का एज की इलाज है, आप ना 2 रोटियां खाया करो। आदमी ने कहा ये 2 रोटियां खाने से पहले खानी है या बाद में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप सब ठीक ठाक होंगे। दूल्हा कहता मैं ना शादी से पहले 20 लड़कियों के साथ चक्कर चला चुका हूँ। दुल्हन ने कहा मैं समझती थी जब हमारे सितारे मिलते हैं ना तो हमारी करतूतें भी ज़रूर मिलती होंगी। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जाके अपनी राय का साथ ज़रूर करें, और कहने लिए आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और घंटी के बटन को दबाना मत भूलें ताकि मेरी मज़े की आने वाली वीडियो आप दोस्तों तक पहुंच सके। थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। ये कौन है? मैंने इसे कहीं देखा है। यही तो बादशाह है।